कि सुबह वो 10 बजे उठने वाला लड़का आज चुपचाप 6 बजे उठे अपने काम में लग जाता है। मम्मी से खाने पीने के लिए वो जिद करने वाला आज उसे जो मिलता है ना वो चुपचाप खा लेता है। स्कूलों में शादियों में वो मस्ती करने वाला लड़का आज त्योहारों में भी चुप रहता है। पापा से छोटी छोटी चीज़ों के लिए लड़ने वाला लड़का आज एक जोड़ी कपड़े की भी अगर बात आती है तो वो कहता है पापा आप ले लो, मेरे को नहीं चाहिए। जिंदगी यार सही थोड़ी चल रही है, बहुत प्रेशर है, समझता नहीं है यार कोई।